हे गाइस, मेरा पेन अभी नॉप देख रहे हैं नपिन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे पोको M6 5G एंड M6 Plus 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का किसी भी ऐप्स का आपको साउंड शो नहीं करता, साउंड सुना नहीं देता, तो गाइस आप कैसे है प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड नीचे में आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे जाइएगा। तो यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि गाइस आपके फ़ोन में रिंगटोन से यहाँ पे नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को गाइस यहाँ से आप देखिए इंक्रीज़ कर दीजिएगा, फुल बढ़ा दीजिएगा। एंड आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। तो इस स्टेप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा। तो गाइस आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये बता चुका हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।